ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਤੇ ਦੰਦ ਮੋਤੀਆਂ ਦੀਆਂ ਲਾਵਾਂ ਵਿੱਚ ਹੂਰਾ ਰੈਨ ਖੜੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਗੁਜ਼ਰਦੀ ਸੁਰਮੇ ਦੀਦਾਰੀ ਦਿਲਾਨੋਂ ਇੰਜ ਕੱਟਦੀ ਜਿਵੇਂ ਕਟਾਰੀ ਜਿਗਰ ਦਿਲ ਪਾਉਂਦੇ ਓ ਮਾਈ ਬਾਬਲ ਹੈ ਉਹ ਪਿਆਰੀ ਫਾਤਿਮਾ ਦਾ ਕਦੀ ਵੀ ਸ਼ਹਿਨ ਸ਼ਾਹ ਅਲੀ ਦਰਾਨਾ ਹੁਸੈਨੋ ਹਸਨ ਦਾ ਲਜਪਾ ਲਨਾਨਾ ਜ਼ੁਲੈਖਾ ਉਸ ਨੂੰ ਜੇ ਕਦੀ ਪਿੱਛੇ ਨਾ ਯੂਸੁਫ ਸ਼ਾਮੀ ਦੇ ਪੈਂਦੀ ਤੇ ਚੱਲ ਕੇ ਆਉਂਦੀ ਫਿਰ ਆਪ ਮਦੀਨੇ ਜਿੱਥੇ ਵਸਦੇ ਨੇ ਅਰਬੀ ਤਗੀਨੇ ਮਦੀਨੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਖੁਦਾ ਦੇ ਅਰਸ਼ ਤੇ ਜਾਵੇ الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اما بعد فقد قال الله تعالى في شان حبيبه مخبرا وعامرا بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إمدادكم إمدادكم أجرا جغم آزادكم دردین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر گنج بخشے فیض عالم مظہر نور خدا نا کے سارا پیر کامل کاملارا رہنما خواجہ امیر الدین ولی قطب عالم پناہ بحالے ما غریبا ہو خدا را یقنی گا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما مل کے بڑی صلاۃ و سلام علیک یا ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾ ਪੜ੍ਹੋ ਇਹ ਕੋਈ ਪਹਿਲਾ ਸਾਲ ਨਹੀਂ ਚੌਥਾ ਸਾਲ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਲਈ ਮੈਨੂੰ ਆਉਂਦਿਆਂ ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾ ਮੈਂ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਬਾਣਾ ਅਤੇ ਨਾ ਮੈਂ ਬਾਣ ਦੇਣਾ ਅਤੇ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾ ਪੜ੍ਹੋ ਸਲਾ ਤੋ ਸਲਾਮ ਵਾਲੇ ਕਿਆ ਸੈਯਦੀਆ ਰਸੂਲ ਕਿਆ ਸੈਯਦੀਆ ਸੋਨਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਇਆ ਤੇ ਦੋਹਾਈਆਂ ਪੈ ਗਈਆਂ ਸੋਨਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਇਆ ਤੇ ਦੋਹਾਈਆਂ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਜਿੰਜ ਪਈਆਂ ਨੇ ਉਂਝ ਪੜੋ ਸੋਨਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਇਆ ਤੇ ਦੋ
ਦੁਹਾਈਆਂ ਪੈ ਗਈਆਂ ਸੋਨਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਇਆ ਤੇ ਦੁਹਾਈਆਂ ਪੈ ਗਈਆਂ ਸੁਨੀਆਂ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਇਆ ਸੁਨੀਆਂ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਇਆ ਤੇ ਦੁਹਾਈਆਂ ਪੈ ਗਈਆਂ ਸੋਨਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਇਆ ਤੇ ਦੁਹਾਈਆਂ ਪੈ ਗਈਆਂ ਸੋਨਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਇਆ ਤੇ ਦੁਹਾਈਆਂ ਪੈ ਗਈਆਂ ਰੱਬ ਨੇ ਸਾਰੇ ਨਬੀ ਬਣਾਏ ਰੁਤਬੇ ਸਭ ਨੇ ਆਲਾ ਪਾਏ ਰੱਬ ਨੇ ਸਾਰੇ ਨਬੀ ਬਣਾਏ ਰੁਤਬੇ ਸਭ ਨੇ ਆਲਾ ਪਾਏ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੂੰ ਬਣਾਇਆ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੂੰ ਬਣਾਇਆ ਤੇ ਦੁਹਾਈਆਂ ਪੈ ਗਈਆਂ ਸੋਨਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਇਆ ਤੇ ਦੁਹਾਈਆਂ ਪੈ ਗਈਆਂ ਸੋਨਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਇਆ ਤੇ ਦੁਹਾਈਆਂ ਪੈ ਗਈਆਂ ਰਾਤ ਪਵੇ ਤੇ ਹਨੇਰਾ ਹੋਇਆ ਆਮੀਨਾ ਘਰ ਸੀ ਸਵੇਰਾ ਹੋਇਆ ਰਾਤ ਪਵੇ ਤੇ ਹਨੇਰਾ ਹੋਇਆ ਆਮੀਨਾ ਘਰ ਸੀ ਸਵੇਰਾ ਹੋਇਆ ਕਿਉਂ ਚੰਨ ਆਮੀਨਾ ਦਾ ਆਇਆ ਚੰਨ ਆਮੀਨਾ ਦਾ ਆਇਆ ਚੰਨ ਆਮੀਨਾ ਦਾ ਆਇਆ ਤੇ ਦੁਹਾਈਆਂ ਪੈ ਗਈਆਂ ਸੋਨਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਇਆ ਤੇ ਦੁਹਾਈਆਂ ਪੈ ਗਈਆਂ ਸੋਨਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਇਆ ਤੇ ਦੁਹਾਈਆਂ ਪੈ ਗਈਆਂ ਸੁਨੀਆਂ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਇਆ ਸੁਨੀਆਂ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਇਆ ਤੇ ਦੁਹਾਈਆਂ ਪੈ ਗਈਆਂ ਸੋਨਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਇਆ ਤੇ ਦੁਹਾਈਆਂ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀ ਹਮਦੋ ਸਨਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਮੁਬਾਰਕਾ ਤੇ ਹਦੀਏ ਦਰੂਦ ਓ ਸਲਾਮ ਦਾ ਨਜ਼ਰਾਨਾ ਅਰਜ਼ ਕਰਨੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਾਜਿਬ ਉਲ ਇਹਤਰਾਮ ਮੁਅੱਜ਼ਜ਼ ਉਲਾਮਾਏ ਕਿਰਾਮ ਨਾਥ ਖਾਨਾ ਨੇ ਸ਼੍ਰੀ ਬਿਆਨ ਬਾਨੀਆਂ ਨੇ ਮਹਿਫਿਲ ਨਕੀਬ ਮਹਿਫਿਲ ਅੱਜ ਦੀ ਇਹ ਪਕੀਜ਼ਾ ਮਹਿਫਿਲ ਮਿਲਾਦ ਮੁਸਤਫਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਹਰ ਸਾਲ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਸਾਲ ਵੀ ਹਾਫਿਜ਼ ਸਫਦਰ ਡੋਗਰ ਸਾਹਿਬ ਮੁਹੰਮਦ ਬਿਲਾਲ ਡੋਗਰ ਸਾਹਿਬ ਮਨਸਬ ਡੋਗਰ ਸਾਹਿਬ ਅਬੂ ਬਕਰ ਡੋਗਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀਗਰ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਡੋਗਰ ਬਰਾਦਰਾਨ ਮੁਹੰਮਦ ਜ਼ਿਸ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ ਮੁਹੰਮਦ ਜਮੀਲ ਸਾਹਿਬ ਮੁਹੰਮਦ ਨਵਾਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਅਮਜਦ ਅਲੀ ਔਰ ਦੀਗਰ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਮੁਆਵਿਨੀਨ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਕਰੀਮ ਸਾਰੇ ਦੀ ਕਾਵਿਸ਼ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਕੇ ਅੱਜ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਲਈ ਜ਼ਰੀਆ ਨਿਜਾਤ ਵਰਾ ਹੈ ਮਸਨਦ ਸਦਾਰਤ ਆਲਿਮ ਨਬੀਲ ਫਾਦਲ ਜਲੀਲ ਆਲਿਮ ਬਾਅਮਲ ਦਾਈ ਫਿਕਰ ਰਜ਼ਾ ਕਿਬਲਾ ਉਸਤਾਜ਼ੀ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲਾਮਾ ਮੌਲਾਨਾ ਕਾਰੀ ਮੁਹੰਮਦ ਇਹਸਾਨੁੱਲਾ ਸਦੀਕੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾਮਦ ਬਰਕਾਤ ਮੁਲਾਲੀਆ ਹਰ ਸਾਲ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਸਾਲ ਵੀ ਆਪ ਮਾਫੀ ਦੇ ਪਾਕ ਦੀ ਸਦਾਰਤ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਕਿਬਲਾ ਉਸਤਾਜ਼ੀ ਗ੍ਰਾਮੀ ਨੂੰ ਉਮਰ ਖਿਜ਼ਰੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ 11 ਰਬੀਉਲ ਨੂਰ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਰਾਤ ਇਹ ਉਹ ਰਾਤ ਹੈ ਜਿਸ ਰਾਤ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਮਾਂ ਦੀ ਗੋਦੀ ਵਿੱਚ ਆਏ ਇਹ ਉਹ ਰਾਤ ਹੈ ਜਿਸ ਰਾਤ ਦੁਖੀਆਂ ਨੂੰ ਸਹਾਰਾ ਮਿਲ ਗਿਆ ਇਹ ਉਹ ਰਾਤ ਹੈ ਜਿਸ ਰਾਤ ਬੇਚਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਚਾਰਾ ਮਿਲ ਗਿਆ ਇਹ ਰਾਤ ਆਮ ਰਾਤ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਮਿਲਾਦ ਵਾਲੀ ਰਾਤ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਫੁਰਕਾਨ ਹਮੀਦ ਦੀ ਆਇਤ ਕਰੀਮਾ ਅਹਬਾਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤਿਲਾਵਤ ਕੀਤੀ ਖਾਲਿਕ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ ਬਾਤ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਰੱਖਣੀ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਲਕਦ ਮੰਨੱਲਾਹੁ ਅਲਲ ਮੁਮਿਨੀਨ ਇਜ਼ ਬਾਸ ਫੀਹਿਮ ਰਸੂਲਾ ਸਾਦਾ ਜਿਹਾ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਤਰਜਮਾ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਕਿ ਮੈਂ ਮੋਮਨਾਂ 'ਤੇ ਇਹਸਾਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਾਨ ਵਾਲਾ ਰਸੂਲ ਅਤਾ ਫਰਮਾਇਆ
अल्लाह करीम ने अखां दित्तियां, ए मेरे अल्लाह दा एहसान है। रब करीम ने जुबान दित्ती, अल्लाह दा एहसान है। हाथ अता कीते, मेरे रब दा एहसान है। पाँव दिते, मेरे अल्लाह दा एहसान है। सुनन वास्ते कन अता कीते, मेरे अल्लाह दा एहसान है। या अल्लाह इन्ने एहसान किए नहीं, ये नहीं आखिया कि मैं हाथ दिते ने एहसान किया है, पाँव दिते ने एहसान किया है, जुबान दिती एहसान किया है, कन दिते ने एहसान किया है। या अल्लाह इन्ने एहसान करके कोई नहीं जितलाया। जदों आई ना यार दी वारी, फरमाया मैं अपना महबूब दिता है ते एहसान किया है। या अल्लाह इन्ने एहसान करके एक नहीं जितलाया ते हुण क्यों पिया जितलाना है। आवाज़ कुदरत आई, यार अपना किसी नूं कोई नहीं देंदा, एहसान किवें ना जतलावां। ओ यार मैं तुहानूं दे दित्ता है, जिहदे बगैर मेरा भी गुजारा कोई नहीं। शान वाला रसूल अता फरमाया। आ चादर है, मिसाल दे लगा, बिला तशबीहो तमसील, मेरी जरूरत है, माफत कम आउंदी है, पसीना भी साफ करी दे। उन भी सियाने लोग चादर का वसार नहीं खाते, भावे गर्मी भी हो, बुढ़ा बाबा चादर तह ला के ना सिर से लग के फिर जाता है। तो मैं थोड़े सारे के सामने चादर किबला उस्ताद ये ग्रामी को देख के, उस्ताद ये चादर ले लो। तो मैं उस्ताद ने की कीता है, सारे बोलो, हालांकि ये बगैर मेरा गुजारा तो नहीं ना, मेरी अपनी जरूरत है, लेकिन मैं अपनी महबूब चीज़ उस्तादा दे दी, मैं किया एहसान। तो माफल मुके तो गड्डी को जाके मैं कहा उस्ताद जी मेरी चादर वापस दियो, एहसान रह गया। बोलो तो सही। हूँ कुरान कहता लकद मन अल्लाहुमी इस बात सफीम रसूला, अल्लाह फरमाता मैं यार दे के एहसान किया है, तो जे दे के वापस ही ले लिया तो एहसान कहदा, फिर एहसान तो कोई ना रह गया। तो जे कुरान की आयत का तर्जमा यह करेगा तो तेन क्यामत तक मनना पवेगा, मेरा नबी अज भी मौजूद है, मेरे नबी की नबूबत अज भी मौजूद है, मेरा नबी आज भी मौजूद, नबी की नबूवत भी क्यामत तक जारी, रब यार दे के वापस नहीं लिया। तो अल्लाह फरमाता मैं मोमना ते एहसान किया है कि शान वाला रसूल दिता है। मोमन ही क्यों आखिया, अल्लाह जानता सी मेरे यार दी आमद की खुशी करनी ही मोमना ने। एक टब्बर आया कह लगे जी असं मोमन हाँ, मैं कहती थोड़े को दलील है, तो सुथन चुके ना इतने आवे को शलवार साड़ी गिटियां तो उत्ते असं मोमन हाँ। मैं शलवार गिटियां तो उत्ते हो तो बंदा मोमन तो नहीं ना बनता, आखे मोमन कौन है। मैं कुरान कहता अन नबी औला बिन मोमिनी न मिन अनफुसिहिम, मोमन होवे जिहड़ा नबी नूं जान तो नेड़े मन्ने। दस नबी नू जान तो नेड़े मानना है अगवा दी चूंके चुनाचे बात ये। मैं चूंके चुनाचे गल ना कर, बकवास बंद कर, तेरिया किताबा च लिखे है नबी की इज्जत वड्डे भरा जी नहीं करनी चाहिए, तेरिया किताबा च लिखे है निमाद च नबी का ख्याल आवे निमाद टुट जाती है। मैं लिया दफा हो जा तू मोमन नहीं। दूजा टब्बर आया जी असं मोमन हाँ, मैं थोड़े को दलील है, तो कंड तो कपड़ा चुके ने मार मार जंजीर सारी कंड छिली गई अजे भी मोमन नहीं। मैं कह जंजीर मारे बंदा मोमन तो नहीं ना बनता। कुरान आंदा अन नबी औला बिन मोमिनी न मिन अनफुसिहिम, मोमन नोवे जरा नबी नू जान तो नेड़े मन्ने। तो कह लगे जी असी तुसी नबी की गल करते हो, असी ते अली नू भी जान तो नेड़े मन्ने हैं। मैं कहा जे जान नहीं छुटनी, कुरान की अगली आयत पढ़ो, वा अजवाज हू उम्महात हुम, मोमन नोवे जरा नबी दिया बीवियां नू मावा मन्ने। नबी दिया बीवियां नू मैं क्या मावा मानना है, अगो ये भी चूंके चुनाचे। मैं क्या बकवास बंद करी, अम्मा आशा सिदीका ते तुम तन तुसी लाइन, दफा हो जा तू भी मोमन नहीं। सुनिया मुकदना ते नाद करो, पक्के मोमन असी हाँ, नबी नू जान तो नेड़े भी असी मानने हैं, नबी दिया बीवियां नू मावा भी असी मानने हैं, नबी नू जान तो नेड़े भी असा मने हाँ, नबी दिया बीवियां नू मावा भी असा मने हाँ। तो अल्लाह फरमाता मैं मोमना ते एहसान कीता है कि शान वाला रसूल दिता है, जे एहसान मोमना ते ते चा भी ते मोमना ही करना है ना। निसार तेरी चहल पहल पे हजारों ईदें रबीउल अव्वल, सिवाय इबलीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं, बस शैतान मरोया है ते शैतान की औलाद पई रोंदी है। मोमना गलियां सजा लिया, मोहल्ले सजा ले, मस्जिद सजा लिया, ते कौन है दिवाली दे गुलाम कह रहे चंद चढ़िया ना दे यार सारे पढ़ लो चंद चढ़िया मीना दे लाल दा। अल्लाह फरमाया बद्दू है वल्लैलीदा सजामा वद्दा करप कवा माकला चंद चढ़िया मीना दे लाल दा, चंद चढ़िया मीना दे लाल दा। अल्लाह फरमा दे खद दे
اللہ نور و کتاب مبین چند چڑھے آیا بنا دے لال دا چند چڑھے آیا بنا دے لال دا اللہ فرمایا یا ایہا الناس قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا چند چڑھے آیا بنا دے لال دا چند چڑھے آیا بنا دے لال دا یہ کوئی سونا سونے دے نال دا کوئی سونا نہیں سونے دے انج نہیں یار آباد آوے سارے کہنے کوئی سونا نہیں سونے دے نال دا چند چڑھے آیا ملا دے بادی دے غلامو میرے نبی دی آمد تو پہلے ایران دی آتش کدائے ایران دی آتش کدے چا آگ بال کے لوگ آگ دی پوجا پہ کر دینے ایک ہزار سال گزر گیا آگ بالی جا رہی لوگ دینے بھی آگ بال کے پوجا کر دینے راتی بھی آگ بال کے آگ دی پوجا کر دینے ایدر آگ دی پوجا کرنے والے سامنے بے کے پوجا پہ کر دینے ادھر کملی والے ماں دی گودی وچ آنے جدو تیرا تے میرا نبی اپنی ماں سیدہ آمینہ دی گودی چ آیا آگ دے پجاریاں بیکھیا آگ پوج گئی ہے آگ پوج گئی ہے آگ پوج گئی ہے ایک ہزار سال تو جڑی آگ بار کی او دی پوجا کی تی جا رہی آج کملی والے ماں دی گھوٹی چھے آج آگ پوچھ گئی اونا نجومیاں نوی آواز ماری کہیں لگے ذرا آیا کہ بیکھو تے سی ہویا کی ایک ہزار سال تو یسی آگ پال کے رکھی آج آگ پوچھ گئی نجومی بھی آگے کہیں لگے دعا نو نہیں پتا آج چند چڑھے آیا ملا دے لال دا چند چڑھے آیا بنا دے لال دا یہ کوئی سونا نہیں سونے دے لال دا کوئی سونا نہیں سونے دے بادی دے غلام امام جلال الدین سیوطی فرما دینے جس رات کملی والے ماں دی گودی دے اندر ہیں جس رات تیرے تے میرے نبی دا ملا دویا اس رات جنگل دے جنوراں دیاں دوڑا لگ گئیا مشرق والے دوڑ کے مغرب وال جا رہے مغرب والے جنور دوڑ کے مشرق والے آ رہے تے نا دیکھ دوجے نو کہہ رہے مبارک ہوے کملی والا آ گیا مبارک ہوے کملی والا آ گیا جدو تیرا تے میرا نبی اپنی ماں دی گودی دے اندر آیا او تو ڈنگراں نو چا چڑھ گئے ڈنگراں نو چا چڑھ گئے ڈنگراں نو چا چڑھ گئے او کڈا وڈا ڈنگر اے جڑا میلاد تو سڑدا اے میرے نبی دی آمد تے ڈنگر بھی خوشیاں منا رہے مشرق والے دوڑ کے مغرب والے دے آ رہے تے مغرب والے دوڑ کے مشرق والے آ رہے تے جانور بھی کہہ رہے چند چڑھے آیا ملا دے انج نہیں یار سارے پڑھو چند چڑھے آیا ملا دے لال دا یہ کوئی سونا نہیں سونے دے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا میں احسان کیتا ہے مومنہ تے کہ مومنہ نو میں شان والا بولو بولو شان والا نبی تے رسول عطا کیتا او مقدرہ تے ناد کریا کرو نبی مانگ دے رہے اسا منگیا بھی نہیں رب یار سانو عطا فرمایا
कुरान गवा रब्बना व बास फीहिम रसूला। अल्लाह के नबी इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ करते सन, या अल्लाह तेरा घर काबा मैं बना दिते वसान वास्ते यार भेज दे। इब्राहिम खलीलुल्लाह दुआवा मंगते रहे। एक गल याद रखो, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी आमद दी खुशी यो करेगा जड़ा हलाली होगा। नबी दे आउण दा चा हलाली करदा हरामी, नबी दे आउण दा चा। तुस आखना मौलवी जी लड़ाउण आए हो, को दलील दे जो, सवेरे लड़ाई ना होंदी रहे। मैं कह दलील कुरान ही चों नहीं सुबाना लेन जा की दी। अल्लाह दे नबी यूनस अलैहि सलाम आए ना मछली दे पेट च, मैं दसा लगा नबी आउं ते हलालियां नूं चा चढ़दा। यूनस अलैहि सलाम मछली दे पेट च आए ते सारे समंदर दियां मछलियां इकट्ठियां होके ना एक दिन मुकर्र कीता ते सारे समंदर दियां मछलियां इकट्ठियां होके ते आके उस मछली दा तवाफ करदियां सन जिहदे पेट विच नबी है। जिदे पेट विच नबी, सारे समंदर दियां मछलियां उस मछली का तवाफ कर दियां सन जिदे पेट विच नबी है। यानी मछली हलाल सी ते मछलियां नू नबी दे आउंदा चा सी, मछलियां नू नबी दे आउंदा ते सारियां कट्टियां हो के आके ओदा तवाफ कर दियां सन जिदे पेट विच नबी है। यानी मछली चूंकि हलाल जानवर है, मछली नू नबी दे आउंदा चा चढ़िया, उन्हें आके उस मछली का तवाफ करना शुरू किया जिदे पेट विच नबी है। ते पढ़े लिखे ते दना बंदे बैठे हो उत्थे, बस मछलियां ही नहीं सन, उस समंदर च डड्डू भी सन। ते डड्डू चूंकि हराम है ਇਹ ਜਦੋਂ ਵੇਦੀਆਂ ਸਨ ਨਾ ਕਿ ਮੱਛੀਆਂ ਹਲਾਲ ਨੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਬੀ ਦੇ ਆਉਣ ਦਾ ਚਾਹ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਆ ਕੇ ਉਹਦਾ ਤਵਾਫ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹਦੇ ਪੇਟ ਵਿੱਚ ਨਬੀ ਹੈ ਤੇ ਡੱਡੂ ਚੁਕੇ ਹਰਾਮ ਹੈ ਤੇ ਹਰਾਮੀ ਜਾਨਵਰ ਹੈ। ਇਹਨੇ ਕੰਧ ਨਾਲ ਸਿਰ ਲਾਉਣਾ ਤੇ ਉੱਥੇ ਵੀ ਨਾ ਨੁਕਰੇ ਲੱਗ ਕੇ ਗੜੈਂ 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 ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ। ਬਿਲਾ ਤਸ਼ਬੀਹ ਹੋ ਤਮਸੀਲ ਆਖਾਂ, ਨਬੀ ਆ ਗਿਆ ਸੁਨੀ ਹਲਾਲ ਜ਼ਾਦਨ, ਸੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਨਬੀ ਦੇ ਆਉਣ ਦਾ ਚਾਹ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਸੁਬਾ ਦਿਨ ਚੜ੍ਹਨਾ ਰਾਤੀ ਮਾਫਲ ਕਰਾਈਏ, ਸਵੇਰੇ ਝੰਡੇ ਲੈ ਕੇ ਗਲੀਆਂ 'ਚ ਜਲੂਸ ਕਰਨਾ ਤੇ ਕਈ ਡੱਡੂ ਅੱਜ ਵੀ ਸਵੇਰੇ ਵੀ ਹੋਣੇ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੁਕਰਾਂ 'ਚ ਸਿਰ ਦੇ ਕੇ ਗੜੈਂ ਗੜੈਂ ਕਰਦਿਆਂ ਨਜ਼ਰ ਆਉਣੇ। ਕਈਆਂ ਡੱਡੂਆਂ ਸਵੇਰੇ ਗੜੈ ਗੜੈ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤੇ ਸੁੰਨੀ ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਹਲਾਲ ਜ਼ਾਦਿਆਂ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਝੰਡੇ ਪਕੜ ਲੈਣੇ ਨੇ, ਗਲੀਆਂ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ 'ਚ ਫਿਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਕੌਣ ਹੈ ਦੀਵਾਲੀ ਦੇ ਗੁਲਾਮਾ ਇਹੋ ਹੀ ਨਾਰਾ ਮਾਰਨੇ। ਚੰਨ ਚੜਿਆ ਮਿਲਾ ਲੈ, ਹਾ ਹਾ ਚੰਨ ਚੜਿਆ ਮਿਲਾ ਦੇ ਲਾਲ ਦਾ, ਚੰਨ ਚੜਿਆ ਮਿਲਾ ਦੇ ਲਾਲ ਦਾ, ਇਹ ਕੋਈ ਸੋਹਣਾ ਨਹੀਂ ਸੋਹਣੇ ਦੇ। एहसान कीता मोमना ते के शान वाला रसूल अता फरमाया। नबी पाक फजल ते रहमत बन के हजूर मां दी गोदी विच आए ते मेरे नबी दा सदका रब दुखियां दे दुख दूर कर दिते। बेसहारियां नूं सहारा मिल गया, बेचारियां नूं चारा मिल गया, जिन्हां दा जग ते कोई नहीं सी ना उन्हां दा कमली वाला बन के आ गया, जिन्हां नूं जग ते आसरा कोई नहीं देण वाला उन्हां दा आसरा ते सहारा बन के हजूर मां दी गोदी विच आए। यमन शहर दे अंदर एक नौजवान बादशाह जी दा नाम है आमर यमनी। इन्हें बुत रखे असी ते बुत दी सफाई करके ते उहदे सामने बह के ना उहनूं नाले टाकी शाकी मारदा सी ते नाले बुत दी पूजा करदा सी। पता बुत दी पूजा क्यों करदा है? आमर यमनी कर एक बेटी है जिहदे हाथ भी काम नहीं करदे, जिहदे पैर भी काम नहीं करदे, बेटी बीमार है ते बुत दे सामने बह के ते नाले ते बुत दी पूजा करदे ते नाले कहंदा तैनूं मैं टाकी शाकी तां मारना, तेरी पूजा मैं तां करना, मेरी धी बीमार है ते मेरी धी नूं शिफा दे। ते पढ़े लिखे ते दना बंदे बैठे हो, शिफा को मिट्टी ते बुत ते नहीं ना देनी, शिफा ते अरशां वाले खुदा ही देनी है ना। शिफा बुत नहीं देनी, शिफा अरशां वाले खुदा देनी। अमर यमनी ना बुत की पूजा करता सी, दिन रात तरले मारता सी, मेरी धी नूं वल कर दे, मेरी धी नूं शिफा दे दे। पर मिट्टी का बुत की शिफा दे सकदा है? दिन रात तरले मार मार थक गया। समझाने वास्ते गल अर्ज करा, जो किसी पिंड वाले को मसला बन जाए तो सारा पिंड इकट्ठा होकर जाए ना पिंड के चौधरी को, जाके आके चौधरी साहब सानू फलाना काम है, तो चौधरी पिंड वाले बंदे वेख के मुँह उधर कर लवे, बंदे इधरों आते चौधरी मुँह इधर करे, बंदे इधरों आते चौधरी मुँह इधर करे, तो बंद कहना चलो वापस चलिए, घटे का चौधरी है जिन्हें साडा काम ही नहीं कटिया। जे को बड़ा नीच बंदा होवे ना वह को हफ्ता को चक्कर मारदा उदों बाद वह भी नहीं जाता। ते आमर यमनी रोज बुत दे सामने बह के तरले मारदा सी, दिना दे हफ्ते हफ्तियां दे महीने ते महीनियां दे बन गए साल, कई साल गुजर के बुत दे सामने बह के कहंदा सी मेरी बेटी नूं शिफा दे, ते अज तक इहदी बेटी नूं शिफा नहीं मिली। ते जदों आई ना रात नबी दे मिलाद वाली, हजूर दी आमद दी रात आई,
आमर बीबी के करीब बह लगा तो कह लगा अज ना जाके मैं बोतना दो टोक गल करनी है जे तो शिफा देंदा तो ठीक है नहीं तो ऐलान करने वो साडा कुछ नहीं लगता तो असी वो तो कुछ नहीं लगते अज जाके बोतना दो टोक गल करके आनी है कौन है दिवाली दे गलामो है अमर चन के पुत दे करीब आया ते पुत दे सामने आके कह लगा कई साल गुजर गए तेरे तरले पिया मारवा कई साल गुजर गए ने तेरी पूजा पिया करवा आज तक मेरी बेटी बीमार मेरी बेटी नु शिफा नहीं मिली जा आज तो बाद मैं तेरी पूजा नहीं करनी आज तो बाद मैं तेरा कुछ नहीं लगता तू मेरा कुछ नहीं लगता जो इनी गल करके अमर जान लगा अजे चंद कदम दूर गया पिछों खड़ाक दी आवाज आई जो अमर ने मुड़ के निगाह मारी बुत मुंह पर ने जमीन ते डिगया है ते बुत दे टुकड़ियां च आवाज आ रही मैनू नहीं मनना ते ना मनी मेरी पूजा नहीं करनी ते ना करी मेरी सेवा ते इबादत नहीं करनी ते ना करी पर मेरी गल सुन ले अज मक्के यो सोना मां दी गोदी च आ गई जिदे सदके नाल रब शिफावा देनिया सदके रब शिफावा देवेगा अज मके यो सोना मां दी गोदी च आ गया अजे बोत ने इनी गल की ते अमर कहंदा मेरा कमरा नूरों नूर हो गया ते मैं बड़ा हैरान ना मैं बल्ब बालिया ना मैं दीवा बालिया कोई लाइट शाइट ते बाली नहीं ते नूर का दे ते बोत दे टुकड़े चो आवाज आ रही अमर परेशान ना हो ये उसे सोने दा नूर है ये उसे सोने दा नूर है ते बंदा हुंदा जिहड़ा मौके तो फायदा चुके आमर बड़ा सियाणा सी उहनूं पता सी बुत ते अजे तक शिफा दित्ती नहीं आमर नबी पाक अलैहि सलाम दा नूर वेख्या ना कमरा नूरों नूर ते आमर कहण लगा नूर वालिया कदे तेरे नूर दा सदका मेरी धी नूं मिल जाए शिफा ते मैं तेनूं मक्के वेखण जरूर आवांगा मेरी तीनों शिफा मिले ते मैं तेनों मक्के वेखण जरूर आवांगा इनी गल अमर ने की थी ना ते बुत की कहंदा सी पिया जिदे सदके रब शिफावां देनियां ने सोहणा मां दी बोलो सोहणा मां दी कोई अज दी रात ही बोलण वाली है जे अज भी ना बोले ते कदों बोलना सोहणा मां दी गोदी च आ गया कमली वाले आ गए बुत कह रहा ओहदे सदके रब शिफावां देवेगा ते मेरा भी दान कहंदा बुत भी कहंदा हुणे नेमतां वरतान वाला आ गया नेमतां वरदान वाला आ गया उच्चे रुतबे पान वाला आ गया सोना उच्चे रुतबे पान वाला आ गया और पार जिना दा किसे भी ना चुकिया सी ओ नदी पंड जान वाला आ गया सोना ओ नदी पंड जान वाला आ गया ये सब तो बड़ी शान वाला आ गया ये दरबोत चया बाद आई जिदे सदके रब शिफावा देवे ओ कमली वाले अपनी मां दी गोदी दे अंदर आ गए ते अमर कह लगा नूर वालिया जे तेरे नूर दा सदका मेरी बेटी वाले हो गई मैं तेरी ज़ियारत करन वास्ते मक्के आवांगा जदों इहदी गल कीती किसे दे कदमां दी आवाज़ आई जदों अमर ने वेख्या ओहदी बेटी दौड़दी आ रही आ बाप ने बावा फैला के बेटी नूं सीने ला लिया ते सीने ला के कहंदा बेटी दस शिफा किवें मिली बेटी कह लगी बाबा हैरान ते परेशान ना हो जेड़ा नूर वाला तेरे कमरे च तैनू मिलिया है ओहो ही नूर वाला मेरे कमरे च मैनू मिलिया तेनू मिले ते ओही नूर वाला सारे बोलो ओही नूर वाला
आमर की आख्या जे ओदे नूर दा सदका मेरी धी नू शिफा मिल गई ते मैं मक्के वेखण हुण जाणा मक्के सोची पै गया ना दा पता नहीं पिंड दा पता नहीं बरादरी दा पता नहीं कबीले दा पता नहीं मक्के जाके मिलना किनू ते बीवी बड़ी सियाणी सी ते बीवी बोल के कह लगी इनू जो इन्ने साल टाकी शाकी मारी है इहदी पूजा पाठ कीती इहदी सेवा करदे ने इहदी इबादत करदे ने ते उदों दा नहीं बोलिया ते अज बोल ही पिया ते इहदे कोलों पुछो ना आहा वाह कमली वाले मैं तेरी विलादत तो सदके जावां जे मां दी झोली विच आवां ते पत्थर भी गल्लां कर दे रहे कमली वाले मां दी गोदी विच आए पत्थर भी गल्लां पे कर दे आमर वेख्या बुत वाले कहन लगा जी इन्ने साल मैं तेरी पूजा की है तेनू साफ साफ कीता है तेरी इबादत की है हुण तू दस ना वो जिहड़ा आया उहदा नां की है ते बुत कहन लगा उहदा नां मुहम्मद है उहदे बाप दा नाम अब्दुल्ला है उहदे दादे दा नाम अब्दुल मुत्तलिब है ते ओदा दादा कोई आम जना नहीं मक्के दा चौधरी है मक्के दा चौधरी अगर चौधर भी सजी है तो मेरे नबी दे दादे दे सिर ते सजी है मक्के दा चौधरी है तो मक्के जाते अब्दुल मुत्तलिब दा बेड़ा पुछी आमर कहन लगा चल भी भरिए लोके तैयार हो बीवी तैयार नाल कबीले ते चंद लोग तैयार ते आमर तैयारी करके ना हुण यमन चो चलिया ते मक्के पहुंचिया जदों मक्के दी गली आई ना एक नौजवान मिलिया आमर कहन लगा मैं जाना अब्दुल मुत्तलिब दे वेड़े गल सुनोगे तड़प जाओगे आउंदे साल तक लुत्फ आउंदा रहेगा जदों आमर इन्नी गल कीती ना मैं अब्दुल मुत्तलिब दे वेड़े जाना ते मक्की कहन लगा उहनां घर जाणा ही जिन्ना घर सोहणा जिहा लाल आया जिन्ना घर सोना जा लाल आया हाँ जी उधर ही जाना है अच्छा वो सोना है मक्की कहन लगा बड़ा सोना है आखिर किवें दा मक्की कहन लगा तेनू की दसीए ओदे वर्गा अज तक कोई डिठा होवे ते दसीए ना एवें दा ओदे वर्गा अज तक कोई वेख्या होवे ते दसीए एवें दा मौलवी गुलाम रसूल आलमपुरी दी रूह तड़प गई आपने मेरे नबी दे हुसन दा जिक्र फरमाया ते मौलवी गुलाम रसूल आलमपुरी कहंदा ओ ते दंद मोतियां दियां लड़िया ओदे लावा बिच हूरा रैन खड़िया अखां बिच गुजरदी सुरमे दीदारी पिलानो इंज कट दी जीवे कटारी जिगर दिल पांदे ओ मई मिनादा ते बाबल है ओ प्यारी फातिमा दा कदी भी शहनशाह आली कराना हुसैनो हसन दा लजपा लनाना जुलेखा उस मुझे देख लदी कदी पीछे ना यूसुफ शामी दे पैदी ते चल के आउंदी फिर आप मदीने जिथे वसदे ने अरबी तंगी ने मदीने शहर दे विच रहन वाला खुदा दे अर्श ते जा बैन वाला ओदे वर्गा आज तक वेखिए कोई नहीं वेखना की सी ओदे वर्गा मां ने जमिया ही कोई नहीं अच्छा जो इन गल की थी ना मैं फिर रात इतने रही ना तेन पता लग तवज्जो जो मक्की हुसन दसिया ना नबी पाक अलैहि सलाम दा आमर कहन लगा जिस रात तुझे सोना आया तुसा कुछ वेख्या मक्की कहन लगा वेखना की मक्के दी जेड़ी गली च निगाह मारी है नूर ही नूर वेख्या मक्के दी जेड़ी गली च निगाह मारी है हर पासे नूर ही नूर आमर कहन लगा चलो फिर लै चलो हो मक्की नाल लिया ते लै के हज़रत अब्दुल मुत्तलिब दे बूहे ते आए दरवाजा खड़काया ते नबी पाक दे दादा जान बार आए हजूर दे दादा फरमाया किधर आए हो
ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਵੇਖਣ ਆਏ ਆ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਹੜੇ ਆਇਆ ਹੈ। ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਦਾਦਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅੱਛਾ ਬਈ ਵਿਖਾ ਦਿੰਨੇ ਆ ਪਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਆ ਹਾਸ਼ਮੀ ਅਸੀਂ ਹਜ਼ੂਰ ਹੁਕਮ ਫਰਮਾਇਆ ਸਾਡੇ ਘਰ ਦੀ ਆਦਤ ਤੇ ਪਹਿਲੋਂ ਤੇ ਕਰਨੇ ਆ ਸੇਵਾ ਦੱਸ ਖਾਣਾ ਪੀਣਾ ਕੀ ਆ। ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੇ ਦਾਦੇ ਦੱਸਿਆ ਚਾਹਿਆ ਕਿ ਜੇ ਘਰ ਪਰੋਣਾ ਆ ਜਾਏ ਤੇ ਜ਼ਹਿਮਤ ਬਣ ਕੇ ਨਹੀਂ ਰੱਬ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਬਣ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਸਾਡਾ ਹਾਲ ਕੀ ਹੈ ਪਰੋਣੇ ਨੂੰ ਚੌਕ ਜੋ ਲੈਣ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ ਅਸੀਂ ਛੱਡਣ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਚਲ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜਾਂਦਾ ਮਗਰ ਮਹਿਮਾਨ ਆਵੇ ਮੱਥੇ ਵੱਟ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿਹਦੇ ਘਰ ਮਹਿਮਾਨ ਆਵੇ ਉਹਨੂੰ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮੇਰੇ ਵੇਲੇ ਰੱਬ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਆ ਗਈ ਹੈ ਮਹਿਮਾਨ ਤੇਰਾ ਕੀ ਲੈ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਨਸੀਬ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਤੇਰੇ ਘਰ ਬਹਿ ਕੇ ਨਸੀਬ ਆਪਣੇ ਖਾ ਗਿਆ ਤੇ ਤੇਰੇ ਗੁਨਾਹ ਨਾਲ ਲੈ ਗਿਆ ਇਹ ਹਦੀਸ ਰਸੂਲ ਤੇਰੇ ਗੁਨਾਹ ਲੈ ਗਿਆ ਮਹਿਮਾਨ ਖੜਦਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਗੁਨਾਹ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲਮ ਦੇ ਦਾਦਾ ਜਨ ਫਰਮਾਇਆ ਪਹਿਲੋਂ ਸੇਵਾ ਕਰਾਂਗੇ ਦੱਸ ਖਾਣਾ ਪੀਣਾ ਕੀ ਆ ਉਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਖਾਣਾ ਰੱਖਿਆ ਇੱਕ ਆਸ਼ਕ ਦੀ ਰੂਹ ਤੜਪ ਗਈ ਜਦੋਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਘਰਾਨੇ ਦੀ ਸਖਾਵਤ ਤੱਕੀ ਤੇ ਆਸ਼ਕ ਨਕਸ਼ਾ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਇਆ ਤੇ ਕੌਣ ਹੈ ਦੀਵਾਲੀ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਕਹਿੰਦਾ ਖੁਦ ਤੁਰ ਰਹੇ ਭੂਖੇ ਓਰੇ ਔਰੋਂ ਕੋ ਖਿਲਾ ਦੇ ਤੇ ਹੈ ਖੁਦ ਤੁਰ ਰਹੇ ਭੂਖੇ ਓਰੇ ਔਰੋਂ ਕੋ ਖਿਲਾ ਦੇ ਕਿਤਨੇ ਸਯਾਦ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਕੇ ਘਰਾਨੇ ਵਾਲੇ ਕਿਤਨੇ ਸਯਾਦ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਕੇ ਘਰਾਨੇ ਵਾਲੇ ਕੌਣ ਹੈ ਦੀਵਾਲੀ ਦੇ ਗੁਲਾਮੋ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਦੇ ਦਾਦਾ ਜਾਨ ਨੇ ਖਾਣਾ ਖਿਲਾਇਆ ਆ ਮਰੀਮ ਨੀ ਕਹਿਣ ਲਗਾ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਉਸ ਸੋਨੇ ਨੂੰ ਬੰਨੇ ਲੈ ਕੇ ਆ ਜਿਹਨੂੰ ਵੇਖਣ ਮੈਂ ਆਇਆ ਅਮਲ ਟੌਣ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲਿਓ ਗਿਰਦੋ ਨਵਾ ਤੋਂ ਆਉਣ ਵਾਲਿਓ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਤੱਕ ਹਵਾਵਾਂ ਤੇ ਪੈਦਾਵਾਂ ਚੋਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਮਿਲਾਦ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਆਉਂਦੀ ਰਵੇ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਦੇ ਦਾਦਾ ਜਾਨ ਨੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਚੁੱਕੇ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆ ਮਰਯਮਣੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲਿਆ ਕੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਮੁੱਖ ਤੋਂ ਚਾਦਰ ਚੁੱਕੀ ਆਮਰ ਦੀਆਂ ਨਜ਼ਰਾਂ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਪੈ ਗਈਆਂ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਮੁੱਖ ਵੇਖਿਆ ਦਿਲ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਵੀ ਬਦਲ ਗਈ ਏ ਦਲੀਲ ਵੀ ਬਦਲ ਗਈ ਕੌਣ ਹੈ ਦੀਵਾਲੀ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖਦਾ ਏ ਤੇ ਵੇਖ ਆ ਮਰਯਮਣੀ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਮੁੱਖ ਚੰਦ ਬਦਰ ਸ਼ਾਸ਼ਾ ਮੁਖ ਚੰਦ ਬਦਰ ਸ਼ਾਸ਼ਾ ਮੱਥ ਚਮਕ ਦਿਲਾ ਤੋਰਾ ਪੀਏ ਕਾਲੀ ਜ਼ੁਲਫ ਤੇ ਅੱਖ ਮਸਦਾ ਕਿੱਥੇ ਤੇ ਹੇਰੀ ਅਲੀ ਕਿੱਥੇ ਤੇ
तेरी सना की थे मेरे अली की थे तेरी सना जी की थे मेरे अली की थे तेरी सना हुस्ताखी की थे जा नड़िया सुबह नबी पाक सलाम दा हुसन वेखिया दिल दे बैठा मेरे नबी पाक अली सलाम दे दादा जानू कहन लगा अच्छा जे तुसी इजाजत दे हजूर दे दादा फरमान ला लै भाई आमर यमनी ना सरकार दे कदमा ते हाथ रखे ते हाथ रख के ना आसमाना मल चेहरा किया ते चेहरा चुक के कहंदा या अल्लाह जेड़ी गुजरनी सी गुजर गई है जेड़ी गुजरनी सी हूँ मैं तेरे यार दे कदमा च आ गया मैनू जिंदगी नहीं चाहिए यार दे कदमा च ही मौत दे दे जिंदगी नहीं चाहिए यार दे कदमा च ही मौत अता फरमा अदी तने ग्रामी कदर बेसहारियां दा सहारा बन के हजूर आए ये वो दीवाना है जिहड़ा हजूर दे हुसन दा बचपन बेच ही आशिक गुजरे है ते कुछ वो दीवाने जिन्हें वेख के नबी पाक अलैहि सलाम ने प्यार किया ते को जो ने जिन्ना वेखिया भी नहीं बस ना ही सुनिया ते दिल च दलील आ गई ख्याल आ गया जिदा ना एडा सोहना नबी आप किड्डा कु सोहना होवेगा असी भी उन्होंने दीवानियां दी लिस्ट च शामिल हां नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजल ते रहमत बन के मां दी गोदी जाए नबी अलैहि सलाम दे दादा जान ने चुकिया सरकार नू गोदी जदों हजूर दे दादा जान चुकिया ना नाले मत्था चुमिया ते खुशी भी है अल्लाह पुत्र दिता है ते हजूर दे दादा जान दियां अखां चों अथरू भी आ गए हुण सवाल यह पैदा होंदा वेला ते खुशियां दा नबी अली सलाम दे दादा जान क्यों रोए अखां चों अथरू क्यों आया जदों नबी पाक नूं झोली चुकिया ते विछड़िया पुत्र अब्दुल्ला याद आ गया हजूर दे दादा जान नूं मेरे नबी दा बाबा याद आ गया मेरे नबी दे वालिद गिरामी दी याद आई तो साहिबो ए यो वेले हुंदे ने जदों खुशियां दे आउण ते फिर याद आउंदे आ अज कदी मां हुंदी ना अज कदी बाप हुंदा ते वेंदा ते सही अल्लाह केड़े खुशियां दे वेले अता फरमाए वक्त ही ने जिथे याद आउंदी अनेक निके बच्चे ना इन्हां नूं अजे कोई इतना इलम नहीं इतनी खबर नहीं इतना पता नहीं इन्हां कल नूं जवान होना है ना ते फिर ख्याल आना है कि मां की हुंदी है ते बाप की हुंदा है ते पुत्र दूल्हा बने गुरबत होवे ना इंसान ते गुरबत ते गरीबी दा वेला आवे ते गरीबी दा दौर होवे ते बाप सिर तो चला जाए ते बाप दे जान तो बाद रब कोठी भी देवे कार भी देवे जायदाद भी देवे प्लाट भी देवे इज्जतां भी देवे ते उदों ख्याल आउंदा अज कदी बाबा भी हुंदा अज वेंदा ते सही रब ने किहड़ियां खुशियां विखाईआं मैं बस उस पासे आना चाह रहा जिस पासे संगी लियाना चाह रहा मैं किसी दी गल नहीं मैं अपनी मिसाल दे के अगे गुजरना मैं चूंकि छोटा जैसा मेरी माँ जी दुनिया तो चले गए लेकिन दुआ करते सन या अल्लाह पुत्र देवी ते आलिम बनावांगे लेकिन हुण मैं गली गली जाके हजूर देश का हौका देना पर अज ख्याल आंदा कदी माँ हुंदी ना गुरबत दे वेले भी डटे हुण अल्लाह मकान भी दिता है अल्लाह कार भी दिती है अल्लाह प्लाट भी दिता है अल्लाह मदरसा भी दिता है लेकिन हुण इस सारियां चीज़ां पा के ते हुण ख्याल आंदा अज कदी माँ हुंदी ना ते कहंदी आ मेरा पुत्र है आ जिहड़ा तकरीर पे करदा है मौलवी आकब दी माँ मैं इनू मैं जम के पाले है तो साहिबो ये वक्त है न के नहीं याद आने नबी पाक माँ की गोदी बेच आए हजूर दे दादा जान खुश भी बड़े अखा चो अथरू भी लगे अज कदी मेरा पुत्र अब्दुल्ला हुंदा ते रल के वेंदे ते सही रब ने केड़े खुशियां दे वेले वखा दिते अल्लाह केड़े खुशियां दे वेले वखाए मेरे नबी दा बाबा याद आ गया ई वेले आउंदे ने इसे वाते मौलवी आकब दे गली गली कहंदे बिना बाप ना मिलदियां रावां ने ते हुंदे वीर वीरां दियां बावां ने कौन दे वाली दे
गुलामों निकी उम्रे वाप मर रे शरीक मेने मार रे इने सड़ा की वगाड़ लेना ये दाते बाप कोई नहीं ये दा परा कोई नहीं जिदा बाप मर गया यों दी कांट नंगी हो गई जिदा परा मर गया बाबा दा जोर मुख गया मुसलमान इस वेले आते बड़ी याद आवेगी बिना बाप ना मिल दी रावाने ते हुंदे वीर वीरादियां पावाने ओ पर मावाया खर मावाने पड़िये ला बरकता वाली रात दवास दई जिदी मां मर गई उस मां नो जनता च मकान देवी रब्बा जी दा बाप तुर गया जनता दा कहवाना यदी कबर बनावी रब्बा जी ना वीरां दे वीर तुर गए तेनो तेरे यार दी आमद दवास दई उना दी कबरां नो भुक्का नूर बनावी आज आमटों दे इलाके च बैठ के तेरे नबी दी आमद दा जलसा कीता जा रिया बले जान वाले याद लेके अखा विच अथरू बहा के नबी दे दीवाने कह रे बिना बाप ना मिलदियां रावाने ते हुंदे वीर वीरां दियां पावाने पर बाबा आखर आवाने पड़िए ला सहारे औखे में ते बिना बाप किनारे औखे में बिना बाप ते सहारे औखे में ते बिना बाप किनारे औखे में ए नाबाज गुजारे ये ला इलाह इतने यार सारे पढ़ो ला इलाह मैं किसे दी नहीं मौलवी आकम अपनी गल कर दे जदो मरा मैं जुमे वाला रोज होवे मेरी मैयत ते कल में दा जोर होवे आँख खुले ते नबी मेरे कोल होवे पड़िए ला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहिबो मां जिंदा है मां दा अदब करो बाप जिंदा है बाप दा हया करो ए मेवे मुड़ मुड़ नहीं लभदे ए जाके उनां नूं पुछी जिन्हां दे सिर ते हैन कोई ना जे अल्लाह ए नेमत दित्ती है ते इस नेमत दा कदर करी जिदन बाप दी मंजी मोड़िया ते चुके कब्रस्तान छड के आवेगा फिर पता लगेगा बुढ़े बाबे दी शान की सी जिदन मां दी कब्र ते मट्टी पायो फिर पता लगेगा मां दा मुकाम की सी मां मर गए ते अद्धी राती रावां कोई नहीं जे वेखदा ते चिट्टी दाढ़ी वाला प्यो भी बड़ा प्यार कर दे मैं वेखे गर्मी तो खपिया तपिया बाप कम तो आवे ना गो ते चढ़ के सारा दिन कम कीता होवे ते एन करके बेड़े च पैर बाद च रख दे ते पहले पूछेगा मेरा पुत्र किधर है नजर नहीं आ रहा मेरा लाल किथे ते जदों बाप मर जे फिर कौन पूछेगा पुत्र आया कि नहीं आया ठीक है नशा एक बुरी चीज है 20% लोग ते जानबूझ के नशे ते लगे 80% फुटपाथ ते मैं ओ नौजवान वेखे ने जिन्हां दी मामा भी कोई नहीं जिन्हां दे बाप भी कोई नहीं सिर्फ रुल गए इस वजह तो रुले कि उन्हां दी उड़ीक करन वाला कोई नहीं उन्हां दा ख्याल रखन वाला कोई नहीं उन्हां दी राखी करन वाला कोई नहीं ते सारी रात बंदा बह के महफिल मिलाद करे ते सवेरे मां आवाज मारे पुत्र उठ निमाद पढ़ ते मां नूं कुत्ते वार पै जावे ते सारी रात बंदा कोई फायदा नहीं
जे बाप आवाज मारे तो बाप दे अगो हूँ या हाँ करके बोले तो सारी रात जागन का कोई फायदा नहीं। मिलाद मुस्तफा तेरे ते मेरे को तकाजा ये कर दे कि असी अपने चेहरे भी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक बना लीए। मिलाद मुस्तफा तेरे ते मेरे को तकाजा कर दे कि निमाज़े पनगाना की पाबंदी करिए। मिलाद मुस्तफा तेरे ते मेरे को तकाजा कर दे वडेरी माँ का हया करिए। हजूर दे मिलाद तेरे ते मेरे को तकाजा कर दे कि बाप का हया करिए। क्यों ना करिए, ये बाप वो ही जिन्हों मंडिया च खिलार के बेचिया जाता सी जिंदी इज्जत आके आम इन्हों के लाल ने दसी है। ये बाप वो ही जिन्हों बकरियां ते पेड़ा मार बेचिया जाता सी। ये माँ वो ही जिदा सका पुत्र आके मुल लांदा सी लोगों मैं माँ बेचनी है माँ खरीद लो ते इज्जत आके मेरे नबी ने दसी। वो ती वो ही जिन्हों जिंदा तरगोर किया जाता सी मुकाम आके मेरे नबी ने दस उस हारियां दी इज्जत ते दसियां कमली वाले ने ते बंदा हजूर दे मिला दे तो सारी रात बह के ते वो कम करे ही ना जे हजूर दसन ते सारी रात जागन दे कोई फायदे नहीं। एक गलियां बाजार सजा लैन दा नाम मिलाद नहीं, अपना किरदार भी सजाओ। ये नहीं कि घर सजा लिया तो बंदा बड़ा आशिक रसूल है, घर सजाने नाल आशिक रसूल नहीं होंगे। घर दे नाल नाल चाहिए तू चेहरा भी सजा, जरा सजिया घर है ना तो जो घर दे चेहरे चो एंड बाहर निकले ना तो लोग तेरा मुख वेख के कहन कमली वाले का गुलाम निकले। बात समझ आ रही, अल्लाह करीम सानू हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी जिंदगी दे मुताबिक जिंदगी गुजारन दी तौफीक अता फरमाए। उन संगी कह रहे हैं शेरा सुना दे, इजाजत है भाई इन इजाजत दे रही है। चलो मौलवी तो माड़े मोटे थक जाते, रबी नूर शरीफ है सफर भी है, दो दो तीन तीन तकरीर भी करनिया। मेरे कैमरा मैन भी कहते हो जिते जाने मौलवी एको तकरीर वही आ करिए कि भी सारी सारी रात जागन आए भी थे असी है ना। अभी तेने के रामी कदर तवज्जो फरमाओ, मेराज शरीफ की रात नबी पाक अलैहि सलाम की सवारी ला मकाना वाल जा रही। जन्नत सजी ते हूरां सजियां ते हूरां दी सरदार ने सारियां हूरां नूं इकट्ठा कीता ते इकट्ठा करके कहंदी है कमली वाला मेराज ते आ रहे हैं, चलो सरकार दा इस्तकबाल करिए ते नाले हजूर दे सेहरे पड़िए। अकीदा आले सुन्नत ए वे कि मेराज दी राती नबी पाक सल्लम ला मकाना ते जाके सिर दियां अखां नाल ऐने जात नूं तके है। मेरे नबी मेराज दी राती सिर दियां अखां नाल ऐने जात नूं तक के आए, ये आले सुन्नत दा अकीदा है। पर मेराज शरीफ दी रात तो तेरे ते मेरे नबी दी सवारी ला मकाना बन गई। जन्नत सजी ते हूरां सजियां ते हूरां दी सरदार सारियां हूरां नूं इकट्ठियां करके कहंदी है कमली वाला मेराज ते आ रहे हैं, चलो सरकार दा इस्तकबाल करिए ते नाले हजूर दे सेहरे पड़िए। किसे दौरे चालम लुहार पढ़ता रहा, वह पढ़ता सी चिमटे नाल, साडा चिमटे नाल भी कोई ताल्लुक नहीं ते चिमटे वाले नाल भी। हाए बोले चिमटे वाले नाल भी आउन। मैं बिस्मिल्लाह सकीम बैठा सद पिछे बाबे का फोन आया, पहले मेरे को टाइम मंगता रहा माफ अल्लाह, मैं कह जी मैं तो रबी लवल च वेले कोई ना, तो वो किसी होर आलिम का टाइम लै लिया तो नाल एक दफली वाला नाथ खां बुलाया तो मैंने फोन करके कहता जी तबला बजा सकते हैं कि नहीं। मैं क्या पहले दी गल बजा ही नहीं सकते तो मेरे को क्यों डरना जो मैं आना जो नहीं, तेन मेरे को डरन की लोड़ है। मेरे डर की वजह तो तू बंद ना कर, अल्लाह ते अल्लाह के रसूल की डर की वजह तो बंद कर ताकि तेरी कबर भी चंगी हो, तेरा हशर भी चंगा हो। बंदे एवं बंद को डर जाते नहीं जो फलाना बंदा फलाना मौलवी बड़ा गर्म है, तो जो मौलवी की गर्मी की वजह तो बंद किए तो कोई फायदा नहीं। हाँ इस वजह तो बंद करा कि मेरे रब ना नाराज हो जाए, रब का रसूल ना नाराज हो जाए तो फिर तेन कुछ है लभ भी जाए। बंद की वजह तो डर के अमल करोगे तो कख नहीं लभना। कई बंदे नुकरे बह के चरसला सिगरट पीने वड्डा भरा ना वेख लवे, उत्थे बह के किहड़ा तैनूं मकबूल हट दा सवाब मिलना, भी तू भरा कोलों डरना रब कोलों नहीं डरदा, जिहड़ा शाह रख तो करीब है। बात समझ आ रही कोई ना आ रही? कोई नेक अमल करना है तो बंदियां दे डर तो नहीं, इस डर तो करना कि मेरा रब पिया वेंदा है। बस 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 मिराज शरीफ की रात ते मेरे नबी की सवारी ला मकाना वाल चली, जन्नत सज गई ते हूरां सज गईयां ते हूरां दी सरदार सारियां हूरां नूं लैके कहंदी आओ सारियां हूरां दी नबी दा रल मिल, इंज नी यार सारिया कहने आओ सारिया हूरानी नबी दा रल मिल, सेरा गाइए उतो रात मेराज दिए कमली वाले दी ज़ियारत पाइए, आउणा रब दा आज मेहमान सयो कोल नबियां दा सुल्तान सयोनी, आउणा रब दा आज मेहमान सयो कोल
नबियां दा सुल्तान सयो ओनू सदे रब रहे मान सयो चलो करन सलामी जाइए आओ सारिया हुरानी नबी दा रल मिल सेरा गाइए अल्लाह पाक ने अर्श सजाए ने पर जन्नत दे खलवाए ने अल्लाह पाक ने अर्श सजाए ने पर जन्नत दे खलवाए ने आज अर्श ते अहमद आए ने आज जो मंगिए सो पाइए आओ सारिया हुरानी नबी दा रल मिल सेरा गाइए रब सदिया सनोड़े कल कल के नी रब सदिया सनोड़े कल कल के चलो सिदरा खलोए रामल के ओदा इस्तकबाल करो चल के नी ओदा इस्तकबाल करो चल के नी ओदा इस्तकबाल करो चल के वड्डी शान दे नाल ले आइए आओ सारिया हुरानी नबी दा रल मिल सेरा गाइए ओ अज असवार पूरा कीए ओदे सिर ते ताज लौला कीए नी ओ अज असवार पूरा कीए ओदे सिर ते ताज लौला कीए ओ होवे कौसर दा साकी ए नियो हो दे कौसर दा साकी ए नियो हो दे कौसर दा साकी ए चलो चल के प्यास बुझाइए आओ सारिया हुरानी नबी दा रल मिल सेरा गाइए सदा वसदा रवे तेरा तवाराया रसूल अल्लाह जिथे हुए दे गरीबां दा गुजाराया रसूल अल्लाह किसे दौलत दे किसे नो है इबादत दे असमियां नो सिर्फ तेरा सहारा या जिनों जिनों सहारा हाथ चौके आखो सहारा या रसूल अल्लाह सहारा या लबैक लबैक अल्लाह करीम आज महफिल पाक कबूल फरमाए ए सलाम पढ़े रहेगा किबला अजय भाई नाद खान बाकी फैदी साहब चले गए नाद खान नाम की फैदी साहब इतने माशाल्लाह सारे संगीत शिविर को भाई